काम पूरा ठीक है। अब सभी बहनों को एक ही बार आना है, एक हाथ यहाँ रखना है, दूसरा हाथ यहाँ रखना है, जल्दी से तो बता देना है कि कौन सा सूखा है कौन सा गीला, जो सही बताएगा फिर आ जाओ। देखो देखो जल्दी जल्दी ये सूखा है, ये गीला है, ये सूखा है। आप चेक करो। सूखा हुआ है, चेक करिए चेक करिए। आ जाओ बेटा चेक करो। शर्माना किस चीज का, इतने बड़े बच्चे हो, किस चीज का शर्मा? आ जाओ बेटा आप भी उठ के आइए, तो देखिए आप चेक करिए। प्रैक्टिकल चेक नहीं करें, एक एक बार पता नहीं कैसे लगेगा आपको। आओ अच्छा तो मतलब आपके जो इससे के 1,000 का इनको मिल जाएंगे, देख लो। इनको तो 1000 का नोट ही मिलेगा, हमको तो पूरा मिलेगा। चलिए ठीक है, चेक कर लिया। एक बार आप मुझे चेक करिए एक बार, ठीक है। इसमें कौन सा सूखा था कौन सा गीला था? गिरता देख तो सही, मैंने तो देख लिया कई बार, देख चुकी हूँ। अब मान लीजिए देख तो सही, एक बार तेरे देखो को भी तो देना है ना, वापस हाँ। सप्लाई करनी है ना, तेरे को भी यही करना है। इसमें शर्माना क्या होता है? ये ना, सबकी ना, हेल्प की शर्माना चीज है। ये गीला है, ये सूखा है। अब इसमें अब ये ध्यान देना है इसमें कौन सा सही है कौन सा गलत है। अब आपको ये सूखा लग रहा है। अब अगर आपको पेट काम में लेना है, ऐसा कोई महीना हो सकता है कि पेट काम में ना ले, हर महीने काम में लेना है। तो हर महीने किसी को तो 20-25 दिन में ही लेना पड़ता हाँ लेना पड़ता है। 28 दिन का चक्र होता है, 28 दिन के बाद